अरे और का कोई है ही नहीं। तो दूल्हा तुम्हारा वो शैतान है। दूल्हा नहीं है और भाभी देवरा नहीं है, कोई नहीं। तो तुम्हें साड़ी कैसी लिवाई दे? छिड़नी। लपेटा वाले। हाँ। अरे तो तुम सूट सलवार ले लो करो। सूट उधारा तो है, हाँ लेकिन बस फट गया। फट गया हाँ। तो दूल्हा से और मंगवाई लो। दूल्हा भी ससुराल में आएगा और उन्हें कोई काम करने लगा और हमको जो कह दे तो अल्लाह लगा दूल्हा अल्लाह में लगत और मारा लगा। हाय मात तो दूधा तुम्हें। हाँ। अरे तो दूल्हा बहुत खराब है। और तो तुम कुछ कहती नहीं? हम अकेले ही आ रहा थे, अकेले रहती? कोई है नहीं देख लो मम्मी। हाँ कोई नहीं है तो कोई नहीं। तो तुम जा बताओ पहले। हाँ तो दूल्हा तुम्हारा कते लाड नहीं करते? नहीं, हाँ तो कोई चीज़ नहीं लाइक दे। हम तो ऐसे पैसे बस हाँ ये तो परेशान हो तुम। चूजा तो अपने बारात से ले गया दूल्हा और बाहर से बनाए लो देखी। हाँ गैया दही कह लेती तो को घी बना लेती और घी नहीं लाइक दे। कोई नहीं है इतने नहीं कोई नहीं है। हमें बहन होते। हाँ ये बताओ तो कन्या खाई गई हो कि नहीं? और कोई नहीं हमें तो पूरी भुंजती हैं। हाँ तो मेरा बच्चा कितना परेशान है यार। तो तुम ससुरे ना जाइयो। जाइयो ससुरे। हाँ और मम्मी बता नहीं। हाँ हम अगर भाई के चला ना हाँ तो दूल्हा मारी पटेगी। मारे के पठाई दे। दूल्हा रुकन नहीं देते ससुराल में। हाँ। और गाना कौन सा गा देते? तुम कौन सा गाना गा देती? मैं क्या चली जाऊंगी। कौन सा गा देते? मैं क्या चली जाऊंगी ना बनाऊंगी चाय। ना बनाऊंगी तेरी चाय तब मन लगा दूल्हा। हाँ। मेरा दूल्हा है कहाँ? आज पीट दे। कहाँ है दूल्हा? जो कौन बैठा लेती क्या दूल्हा? अब आई लो अब तो पीट दे अब। मम्मी हाँ हमको जो कर जाए तो वो चिल्लाने लगी। चिल्लाने लगा। और हम बैठा हाँ बेकार ही आ जाते उन्हें थोड़ी भींग दे। तब भीख दे देते तुम। कहूँ चिल्लाने लगे? कैसे चिल्लात करो दूल्हा? तो देवरा आ जा उन्हें कहा बैठो और खाना बनाओ। एकदम से गिनाए भाई और का सही बात है। इतना काम करते हैं। और का कितना काम करती सुबह से? सुबह से आधा घंटा हम लगे हैं। सुबह से घंटा भर लगी हूँ। सुबह सुबह उठती तो क्या काम करने लगती? झाड़ू पोछा? हाँ झाड़ू पोछा कपड़ा वो चद्दर धोना बेटे सामान्य कमरा धोना। हाँ और इतना काम कर और बहुत काम पड़ो तो। और फिर खाना पीना? और वॉशिंग मशीन में कपड़ा डाल तो धोई। हाँ वॉशिंग मशीन में कपड़ा धोई डालते। और क्या करते? और खाना पीना दही दूध दूध तो हमें ही धुई ले। दूध धुई लेते तुम? हाँ। अरे गैया लात नहीं मत। नहीं। अरे डरना लगत गैया? कितना दूध दे दे गैया? भैया हाँ इतो 4 लीटर। अरे तो बहुत बढ़िया। फिर खाना बनाते और क्या करते? कढ़ी ले आओ तो कोई गुस्से। हाँ जी जगह से कड़ी ले होते। और दालें आई जाती। हाँ और दालें आई जाती मई के शोभा बनाई जाती। दाल में ही कैसे आई जाते? सही बात। कबों वो दस ले आओ। अच्छा दाल और चावल? चावल वजह से ले आओ कबों। हाँ तो बहुत काम करती। तो ये तो काम काहे करती? करो ना करो करो तो काम तो देव आ जाती कट बैठो ना चटनी पीटो हमारे खाना बनाओ। देवर? हाँ। अरे देवर कहते बैठो ना हमारे लिए खाना बनाओ चटनी पीसो। अरे तो तुम कुछ कहना होते? कहा तो हाँ भाई एक तो बहुत अल्लैया है। हाँ दूसरे बहुत मल्लैया अल्लैया है। मर्रैया है। मात तो करो। हाँ तुम्हें मारते हो? और कोई बच्चा आ जाए तो मारे के बजाई बच्चे ने मारे के बजाई देते। अरे तो तुम बहुत परेशान हो। और का अरे तो तुम चलो हमारे साथ रहियो। चले कहाँ है तुम्हारा घर? वो जो है हमारा घर वो तुम्हारा घर हुए। हाँ। हाँ तुम्हें नहीं रहो रहियो हाँ। तो ठीक है।
दूल्हा से बाय कर दो, बाय जो तो कर दो बाय क्या हम नहीं हैं। नहीं